हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारी नई वीडियो में। आज की वीडियो में बात करने वाले हैं हम अपने रियलमी फ़ोन में जो फ़ोन रिंगटोन 2 होती है उसको हम कैसे चेंज कर सकते हैं। तो इस फ़ोन रिंगटोन 2 को चेंज करने के लिए हमको क्या करना होगा, जो मोबाइल सेटिंग होती है उसको हमें ओपन करना है। मोबाइल सेटिंग को ओपन करने के बाद सिंपली हमको नीचे स्क्रॉल कर देना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे आपको साउंड ऑप्शन पे क्लिक करना है। साउंड ऑप्शन पे क्लिक करते ही यहाँ पे हमको क्या करना होगा, नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे हमको शो होता होगा फ़ोन रिंगटोन सिम 2 का ऑप्शन। तो इस क्या करना है, इस पर हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमको बहुत सारी रिंगटोन सिंपली शो होती होंगी। तो कैसे आप किसी पे भी क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद ओके पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने से जो हमारी फ़ोन रिंगटोन 2 होगी, मतलब फ़ोन की रिंगटोन 2 होगी, वो हमारी सिंपली चेंज हो जाएगी। तो गाइस इस तरीके से अपने रियलमी फ़ोन में जो फ़ोन रिंगटोन 2 होती है उसको हम चेंज कर सकते हैं। तो गाइस आई होप कि आपको हमारी वीडियो पसंद है, तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। और गाइस मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और थैंक यू।